दोस्तों सौबेक 115 सेंटीमीटर लंबा पक्षी है जो कि बड़े पंख, लंबी टांगे और हल्के नीले रंग के लिए जाना जाता है और इनकी ये मोटी चोंच इन्हें बाकी दूसरे पक्षियों से अलग दिखाती है। ये पक्षी ईस्टर्न अफ्रीका के नील नदी के आसपास पाया जाता है और इसे बहुत ही कम लोगों ने देखा है। फैक्ट नंबर 2 दोस्तों, नेवले के बालों से पेंटिंग ब्रश बनाए जाते हैं और इनके बालों की कीमत लगभग 3000 से 5000 रुपए किलो होती है। ऐसा माना जाता है कि नेवले के बालों से बने हुए पेंटिंग ब्रश आम पेंटिंग ब्रश के मुकाबले ज्यादा टिकाऊ होते हैं और इसी वजह से नेवले का काफी ज्यादा मात्रा में शिकार किया जाता है।